अरे सावा, कितने आदमी थे? अरे सावा, ये क्या बोलता है रे तू? तुझे जय और बीरू को लाने के लिए बोला था, ये क्या 6-7 आदमी बोल रहा है तू? सरदार भी तो आदमी आए। तो कौन आया? किसी को तो लाते, उस नचनिया, कटीली नचनिया को लाते, बसंती को लाते। हाँ भाई तो ले आए सरदार। तो लाओ, पेश करो, किया जाए, उसको पेश किया जाए मेरे दरबार में। गाड़िया में अच्छे पकड़े हुए के बजा तुम अच्छे हिलू गाड़िया तुम तो ऊपर जाओ चले मैं ना तेरी मैं बगड़िया पाए सरदार ये बात तुम्हारे बा कौन गब्बर की टांग पूरा मुझे जा रहा वाले कोई टांग दर्द करेगी तू तो ना चाहिए ले सरदार। सरदार छोड़ दो मैं छोड़ दो ले आए बसंती को। हाँ सरदार। छोड़ दे मुझे छोड़ दे तू छोड़ दे ले आए मेरी इस खमिया को। हाँ सरदार बहुत मुश्किल से आई यार। ले आए इस कटीली नचनिया को। मैंने बहुत सुना था तेरे बारे में जाने मन। सरदार तू समय मत मैं जेआर बीरू आगे तुम कुछ करवा। अरे जय और बीरू क्या कर देंगे? ये मेरा सांबा ही बहुत है उनके लिए। पर वो जय बहुत खुदक रहा है ना, सरदार वो तो भाग गया। वो बीरू को और पकड़वा के लाऊंगा। सरदार वो तो हिंगला सुधार पूरा पाए गए से मैंने किसी पहले हिंगले बाबू लाए हूं बाबा हिंगले तो छोड़ा हमको कल में। हैं? हां हिंदी जिला ये तो यार कल के मारे साले। अरे इसको गब्बर छोड़ो। सुन ले गब्बर बच्चे ने 3 ना निमटा कट्टी लगाई नहीं बाम दम तो पहुंची वो मेरे साथ नहीं छोड़ तो वो कहते हैं ए बाहू चीचे लाके सरदार बेइज्जती करवानी कैसे है? हाँ सरदार ऐसा धोखा वो सवेरे शाम दोपहर सरदार तुम्हारा नाम सुनते ही हमको मानो। हाँ लगता है अपना। तो सरदार हमारे सरदार ने बार में क्यों छूक रहे यहाँ का गोबर खराब हो गया से गड़िया में तभी तो छूक रहे सरदार कुल्ला खल्ले रोकी बेइज्जती पसंद नहीं हुई कुल्ला खल्ले। ये फिर मैं कह रही है ए गब्बर तू कैसा गड़िया तू नहा धो तो लेकर कम से कम दीदी के लोग रुक जाओ पकड़ के रखो अभी। सरदार तुम कहने तो दादी मुंह पे पत्थर पटक दूंगा। नहीं यहाँ ये न चाहिए अभी। सरदार मुंह पे किसी आ रही है। ए सांबा, जी सरदार। इस बसंती के सामने उनको और लेके आओ। जय और बीरू को उनके सामने ही नचाऊंगा मैं। जी हुकुम सरदार। जब भी मेरे अभी जाता बदला हूं। निकलेगा। अभी जाता हूं, अभी जाता हूं। चल टेंशन मत ले चल। अरे चले भाई साहब मैं नहीं जा सकूं। अरे बीवी गैर को गुड़ मन जाओ। कौन सा गब्बर है? मैं देख रहा हूँ गब्बर है। आजा गब्बर। कौन सा गब्बर है तू? वो गब्बर सरदार तुम कहते थे गाने टूटे तो नहीं, नीचे बैठाओ पहले। बैठाओ। हाँ आ गया ना हमारे खपचे में। गब्बर टूट गया ना मैं। ओए उड़ा दूंगा एक एक को गब्बर। ये और ये बड़ी सी दूध का जब भेजा सरदार के आगे ज्यादा बोल। ए सामा, मैं जाके मुंह में बोल दूंगा मैं समझा इसकी बसंती को अपन के सामने नचाएंगे। किसी भी तरह से इसको बना के बसंती को नचवाने के लिए बोल बात। सरदार 10 रुपया वाली गोल्ड मोर का शौकीन है खिला दूंगी। हाँ खिलवा दो। एक गोल्ड मोर खाली नचा दे बसंती। हाँ नचाओ। गोल्ड मोर तुझे मिलती है। मैं गोल्ड मोर के लालच में नहीं आऊँ गब्बर। अरे सारे 10 रुपया आटिया खा ले। ए गब्बर और बोल बात तेरी करनी होगी। बसंती नाच ले। अरे बसंती, हमें भी दिखा दे 2-4 ठुमके की जिसके लिए हम तरस रहे हैं बहुत दिनों से। हमारा शरीर। गब्बर मेरी भी एक शर्त है मुझे मैं नस तो लूंगी लेकिन मुझे ना पहले गाना बजाओ डीजे के साथ में। गाना लगाया जाए मेरे खपड़ी से।
गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय।